ओडिशा है और छत्तीसगढ़ है ये सारे स्टेट्स से अति भारी वर्षा दर्ज किया गया है और अगर आप हाईस्ट रेनफॉल की बात करें सबसे ज्यादा हमने तांडवा स्टेशन से 160 एमएम mm रेनफॉल दर्ज किया है पिछले 24 घंटे के दौरान अगर आज मुख्य बिंदु की बात करें तो आप जैसे जानते हैं गहिन जो दबाव का क्षेत्र है वो प्रेजेंटली गंगीय पश्चिम बंगाल पे स्थित है और इसकी प्रभाव में आज झारखंड के ऊपर अत्यंत भारी वर्षा होने का संभावना है साथ ही साथ जो छत्तीसगढ़ है और पूर्वी मध्य प्रदेश है पूर्वी उत्तर प्रदेश है उड़ीसा है वो सब एरिया पर भी आपका अति भारी वर्षा होने का संभावना है आज और कल के लिए अगर हम सिनोटिक सिस्टम की बात करें जैसे आप देख सकते हैं जो गहन दबाव का क्षेत्र है वो प्रेजेंटली जो गंगीय पश्चिम बंगाल है उस पर स्थित है और अगले 12 घंटे के दौरान उसका वीकनिंग होने का थोड़ा संभावना है लेकिन ये जो सिस्टम है ये फर्दर नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में जाता रहेगा स्टेट आपका झारखंड और जो छत्तीसगढ़ राज्य है उसके ऊपर से अगर हम आज मानसून ट्रॉफ के बारे में बात करें तो ये जो मानसून ट्रॉफ है वो शुरू हुआ है अमृतसर से उसके बाद रोहतक शाहजहानपुर लखनऊ डाल्टनगंज होते हुए ये जो का क्षेत्र है उसे पार करते हुए उत्तर पश्चिम उत्तर पूर्वी और जो सेंट्रल नॉर्थ सेंट्रल है, वहां तक वो जाता है। और अगर हम पश्चिमी विक्षोभ के बारे में बात करें आज दो पश्चिमी विक्षोभ है एक है आपका जो पाकिस्तान की पश्चिमी प्रांत है उसके ऊपर और दूसरा जो पश्चिमी विक्षोभ है वो है हमारा हिमाचल प्रदेश और उसके आसपास की एरिया पे ऊपर अगर अब हम अगले सात दिनों के दौरान जो वर्षा होगा उसकी चेतावनी के बारे में बात करें और जो रेनफॉल फोरकास्ट है उसके बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं जो आज का दिन है आज का दिन हम झारखंड के ऊपर जो है अत्यंत भारी वर्षा के साथ जो लगा हुआ लाल वार्निंग है वो दिया है झारखंड के ऊपर एंड अगर उसके साथ सटा हुआ जो राज्य है जैसे आपका छत्तीसगढ़ हो गया फिर आपका पूर्व मध्य प्रदेश हो गया पूर्वी उत्तर प्रदेश हो गया ये सब जगह पर भी अति भारी वर्षा होने का संभावना है साथ ही साथ हमने जो पश्चिम बंगाल है गंगे पश्चिम बंगाल और उड़ीसा पर उसमें भी भारी वर्षा होने का संभावना है आज के दिन अगर हम बात करें 17 तारीख और 18 सितंबर का तो आप देख सकते हैं ये जो छत्तीसगढ़ है उसके बाद आपका जो पूर्व मध्य प्रदेश है या फिर जो उत्तर प्रदेश है ये पूरा बेल्ट पे अति भारी वर्षा होने की संभावना है साथ ही साथ जो झारखंड है और उड़ीसा है उसमें भी अति भारी वर्षा होने का संभावना है अगर आप 18 सितंबर की बात करें तो देख सकते हैं 18 सितंबर को मध्य प्रदेश के ऊपर साथ ही साथ जो पूर्वी राजस्थान है और पश्चिमी उत्तर प्रदेश है उसके बाद हरियाणा है और उत्तराखंड है ये सारे स्टेट में हमने येलो वार्निंग दिया है भारी वर्षा के लिए साथ ही साथ उत्तर पूर्वी भारत की जो राज्य है त्रिपुरा मिजोरम नागालैंड और मणिपुर उसमें भी भारी वर्षा के साथ हमने येलो वार्निंग जारी किया है अठारह सितंबर के लिए अगर हम देखें 19 और 20 तारीख को आप देख सकते हैं हमने जो भारी वर्षा का येलो वार्निंग है हमने खाली दिया है अंदामान और निकोबार आइलैंड के ऊपर साथ ही साथ जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है उत्तर पूर्वी भारत का राज्य है जैसे त्रिपुरा हो गया मिजोराम हो गया नागालैंड हो गया और मणिपुर हो गया उसमें हमने भारी वर्षा के साथ येलो वार्निंग जारी किया है उन्नीस सितंबर को बीस सितंबर को हमने भारी वर्षा का येलो वार्निंग चेतावनी दिया है खाली अंदामान और निकोबार आइलैंड के ऊपर उसके बाद पूरी भारत में कोई भारी वर्षा का चेतावनी नहीं है तो अगर अब मछुआरे के लिए अगर चेतावनी देखें तो उसमें आप देख सकते हैं आज का दिन जो है हमने यहाँ पर जो तटीय पश्चिम बंगाल है और तटीय उड़ीसा है उसमें हमने स्क्वाल विंड स्पीड का जो चेतावनी है वो जारी किया है 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे और मैक्सिमम जो है 75 किलोमीटर प्रति घंटे तक जा सकता है एंड uh, उसके बाद अगर आप 17, 18 अच्छा को देखें 17 को भी हमने रखा है चेतावनी स्पीड uh, का 35 से तक मैक्सिमम 55 किलोमीटर प्रति घंटे तक जा सकता है उसके बाद हमने जो तटीय पश्चिम बंगाल है वहां से फिशरमैन के लिए वार्निंग हमने हटा दिया है लेकिन जो कोमोरिन एरिया है उसमें हमने चेतावनी रखा है हर दिन के लिए सोलह से लेके बीस सितंबर तक और जो हमारा मछुआरे भाई है उनके लिए हमारा विशेष आवेदन है कि आप लोग उस एरिया पर ना जाए जैसे कि गहन दबाव का क्षेत्र है गंगे पश्चिम बंगाल के ऊपर तो जो अगले दो दिन है अगले दो दिन के लिए तो उस जो तटीय पश्चिम बंगाल और तटीय उड़ीसा है उसमें आप लोग ना जाए